गर्मियों में फ्रिज का ठंडा पानी गले को तर तो करता है, पर क्या यह सेहत के लिए अच्छा है? नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल जिसका नाम है ट्रू न्यूज जी। जैसा कि आप समझ गए होंगे कि मैं यहाँ बात करने वाला हूँ कि क्या फ्रिज के ठंडे पानी का इस्तेमाल जो हम गर्मियों में खूब करते हैं, क्या वो हमारे सेहत के नज़रिए से भी अच्छा है? और अगर नहीं है तो क्या हम गर्मियों में ठंडा पानी नहीं पी सकते? इसी के बारे में आज बात करते हैं। दोस्तों, माटी में स्वाद है। जी हाँ, अगर आप इसके बारे में आप मेरे इस बात को समझ नहीं पा रहे हैं, इस वीडियो पर बने रहें, आपको समझ में आ जाएगा। तो आयुर्वेद में इस पानी को सेहत के लिए अच्छा नहीं माना गया है। मैं बात कर रहा हूँ फ्रिज में ठंडे पानी की। जी हाँ, आयुर्वेद में इस पानी को सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना गया है। ऐसा माना जाता है कि फ्रिज का ठंडा पानी पीने से आंख सिकुड़ जाती है, जिस कारण खाना सही प्रकार से नहीं पचता है। खाना नहीं पचने के कारण कब्ज जैसी समस्या हो जाती है। ठंडे पानी से शारीरिक तंत्रों में सिकुड़न एक आम समस्या है, लेकिन कोशिकाओं में बार बार सिकुड़न हो तो इसका असर शरीर के मेटाबॉलिज्म पर पड़ता है, जिससे दिल की धड़कनें प्रभावित हो सकती हैं। चूंकि फ्रिज में रखे पानी का तापमान सामान्य से अधिक होता है, जिसकी वजह से जुकाम, खांसी की समस्या होने की आशंका रहती है। इसके अलावा फेफड़े और पाचन तंत्र से जुड़े रोग भी हो सकते हैं। इसलिए फ्रिज की बजाय आप मिट्टी के घड़े में रखा पानी पिए। जी हाँ, मिट्टी के घड़े जो हर तरह से आपको एक अच्छा शीतल पेयजल उपलब्ध कराते हैं, जो स्वास्थ्य के नज़रिए से बहुत लाभदायक है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो में मेरी जानकारी आपको पसंद आई होगी और आप खुद और अपने परिवार के सभी सदस्यों को, दोस्तों को, रिश्तेदारों को इस बात से अवगत जरूर कराएं कि अगर आप भी फ्रिज के पानी को पी रहे हैं तो उसे न पीकर आप मिट्टी के घड़े के पानी को प्राथमिकता दें और हेल्दी रहें। इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर, बाय बाय।